हमारी स्ट्रॉन्ग टायर चेंज। ये कंडीशन है भाई टायरों की फर्स्ट क्लास पे। दिखाऊंगा ये कुछ है ले सकते, ये वाले हैं इतने। ये वाले टायर डलवाने भाई इसमें बिल्कुल देखो कितने टायर हैं, बिल्कुल बेहतरीन वाले। चेंज कराएंगे, एक टायर हम डलवाएंगे स्टपनी में दूसरे वाला, ठीक है ना। 235 और भाई 70 R16। ये तो ये लिया है भाई इसके लिए तगड़ा जुगाड़ गन। चलो चलो चलो, स्टीयरिंग भाई बाहर निकालना पड़ रहा, तब भी ये खुल नहीं रहा। ये ऐसे टाइट कर दिया भाई बिल्कुल ही। हाँ पहले दुनिया भर की निकल रहा, अब निकला भाई ये पहला टायर इतनी मुशक्क़त के बाद। इसके भाई बोल जेंट वगैरह सारे कटे हुए, इसमें काम होगा हमारी सफारी स्ट्रोक में। ये वाला है, इस पर भी हथौड़ा बज रहा भाई। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। हाँ भाई चलो निकलना हो गया शुरू। ये तो इसमें फंसा पड़ा है बिल्कुल। चलो हो गया शुरू, ये पड़ा हुआ बस भाई, ठीक है। बहुत बढ़िया आ गए ना ये भाई, पूरा टायर बाहर निकल गया इस तरीके से। बहुत अरे भाई ने थोड़ा मौका भी दे देना अच्छा बनाने का। चल चल चल, बहुत ही बढ़िया। हाँ बहुत शानदार। और पहले टायर की फिटिंग और ये टायर का रूम पहला चेंज। और भाई ओवरऑल फाइनल कंडीशन ही आ गई टायरों की। ये वाली दोस्तों मैंने सारा काम फाइनल करा दिया गाड़ी के अंदर बिल्कुल बेहतरीन तरीके से। और मेरी इस व्लॉग के बीच में तबीयत ख़राब होने के कारण मैं पूरा व्लॉग शूट नहीं कर पाया। और जो भी काम है, जैसा भी काम है आपके सामने है। उसके बाद गाड़ी बहुत अच्छी हो गई हर लिहाज से। मेरा लास्ट शॉट देख सकते हैं, मेरी तबीयत कितनी ख़राब थी। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों, और धन्यवाद आपका बहुत। नमस्कार।